तो साउंड इफेक्ट्स के बारे में तो तुम सबको पता होगा, लेकिन इस्तेमाल फिर भी तुम वही पुराना रद्दी का वादा कर रहे हो। देखो भाई, साउंड इफेक्ट्स का काम है तुम्हारी वीडियो की क्वालिटी को बढ़ाना, तो क्यों गिराने पे तुले हो भाई? कुछ नया माल लाओ। हाँ जी मित्रों, अब जल्दी से फॉलो कर लो, क्योंकि साउंड इफेक्ट्स तुम्हें आज इसी वीडियो में मिलेंगे, वो भी 2500 से भी ज्यादा, क्योंकि मैं देने वाला हूं तुम्हें अपनी पूरी की पूरी साउंड इफेक्ट्स लाइब्रेरी, जो 4-5 साल की मेहनत से इकट्ठे किए हैं, और एक भी साउंड कॉपीराइट इशू नहीं देगा, क्योंकि अपने को झमेला पसंद नहीं है।